अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन व सामीन, एक न्यू व्लॉग के साथ आप लोगों की खिदमत में हाजिर हुआ। और आज की इस वीडियो में हम एबटाबाद से हरनोई की तरफ सफ़र कर रहे हैं। वैसे तो आपने कई वीडियोस देखी होगी इन इलाक़ों की, लेकिन आज की ये वीडियो इसलिए ज़्यादा ख़ास है कि ये सिर्फ़ एक रोड ट्रिप नहीं है, बल्कि इंतहाई यादगार और ख़ूबसूरत सा यादों का सफ़र है। नाज़रीन, वैसे तो एबटाबाद खूबसूरत है, आप लोगों ने सुना होगा और कुछ लोगों ने आके देखा भी होगा, लेकिन जब बात आती है गलियात की, एबटाबाद का ये जो इलाक़ा है हरनोई का, ये गलियात में आता है। यह इलाक़ा पूरा मरी नथिया गली और ये मशहूर जगह, ये सब आते हैं गलियात में। ये एक इंतहाई दिलकश और ख़ूबसूरत इलाक़ा है। ये तमाम मौसमों में अपना एक मुनफरिद अंदाज़ रखता है। ख्वाह वो गर्मी का मौसम हो, आपको ये ग्रीनरी और यहाँ की यख़ताज़ा हवा मिलेगी, जबकि अगर आप सर्दियों में भी आते हैं तो दूर दराज से, दूर इलाक़ों से यहाँ सयाह आते हैं। इन इलाक़ों में मरी का जो इलाक़ा है वो बर्फ़बारी की वजह से मरी, ठंडियानी, नथिया गली और ये जो इलाक़े हैं ये बहुत मशहूर इलाक़े हैं। तो एक ख़ूबसूरत सा हमारा सफ़र था, मैंने सोचा अपने नाज़रीन के साथ शेयर करूं। यकीनन आप लोगों को पसंद आएगी वीडियो। तो नाज़रीन, हमारा सफ़र इंतहाई सरसब्ज़ व शादाब इलाक़े में शुरू है। जगह जगह आप लोगों को रेस्टोरेंट दिख रहे होंगे। यहाँ पर बहुत बड़ी तादाद में होटल्स हैं और इंतहाई खूबसूरत इलाक़ा है। बिला आखिर हम पहुंच चुके हैं जी हरनोई।
हाँ जाओ जी। ठीक है ऊपर से छत से जाकर बनाना छोड़ो। खैर हुआ खैर। और इसका भी हम तजर्बा कर रहे हैं अंडर वाटर गोप्रो स्टार्ट। और ये पानी के अंदर बेहतरीन व्लॉग बनाते हुए MFI मज़ा आया। तो यह था पानी के अंदर का तजर्बा था, तो कामयाब तजर्बा रहा। तो आई होप आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी। तो वीडियो अगर अच्छी लगती है तो लाइक, और जो मेरे चैनल पे न्यू है वो सब्सक्राइब करना मत भूलिए। तो यार कैसा लगा मेरा मज़ाक? बहुत मज़ा आ रहा है। ठीक है ऐसे पानी। ओए चप्पल गई, ओए चप्पल गई। हाथ आ गई यार, चप्पल गई थी। गरीबी की चप्पल है, कहीं भाग जाएगी तो फिर कहाँ से लाएंगे? MFI जी चप्पल भी साड़ी कुर्बान हो गई है। नहाते धोते करके नहीं लगी नहीं है। MFI वैसे आपका इलाका तो बहुत खूबसूरत है, सिरन वैली, लेकिन आज यहाँ का सफ़र का मज़ा आया कुछ? यह जगह है खूबसूरत भी है, नज़दीक भी है, तो ज़रूर आइए इस इलाके को विज़िट करें। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, और जो चैनल पे न्यू है सब्सक्राइब करना मत भूलिए। बहुत चस्के लिए यार आप लोगों ने।